दोस्तों, क्या आपको पता है कि छींक आने पर आंखें बंद क्यों हो जाती हैं? छींक आना बहुत ही आम बात है, इसे हम चाहकर भी नहीं रोक सकते। दोस्तों, आपको बता दें कि छींक आते समय हमारे शरीर के कई अंग एक्टिव हो जाते हैं और इसमें हमारी आंखें भी शामिल होती हैं। किसी भी व्यक्ति के छींकने में ट्राइजेमिनल तंत्रिका जिम्मेदार मानी जाती है। यह हमारी नाक, आंख, मुंह और जबड़ों को भी नियंत्रित करती है। यही कारण है कि छींक आते वक्त इन सभी अंगों पर जोर पड़ता है और हमारी आंखें बंद हो जाती हैं। छींक का दबाव इतना तेज होता है कि कई लोगों के तो आंसू भी निकल आते हैं। दोस्तों, दिन में आपको कितनी बार छींक आती है कमेंट करके जरूर बताओ और ऐसी वीडियोस के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।